नमस्कार जय जगन्नाथ मु आपन फेवरेट सोयापरडे आपन देखुछन पटिया टोका मो बैकड्रॉप देखि आपन जानि परथि बर्तमान कोडी अछि बर्तमान आस्ति हैंगर बुलिया पई बहुत इच्छा थिला जे जो एयरक्राफ्ट रो हैंगर सब केमथि थाए एवं एट सब केमथि सब रखा है गोटे पर गोटे मॉडल जेमति हमर गाड़ी रो थाए बा बाइक रो थाए कार रो थाए सेमति गोटे गोटे मॉडल सब एट रखा है आउ बहुत सारा फ्रेंड्स भी हमर अछंती जो माने कि कैप्टन अछंती एट सब तो आम सहित मो भाई भाई अच्छा संजीत भाई भाई एटा आम जो एयरक्राफ्ट हैंगर अच्छी ये केते प्रकार फ्लाइट अच्छी कौन जमी कार सब मॉडल थाए यार सेमती सब कौन सब मॉडल अच्छी एटा देखो तो एटा बहुत क्यूट लागुची एटा को मॉडल एटा बदे एटा पिलाटस बदे अच्छा एटा ना एटा गोटे मल्टी एटा सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट और गोटे इंजन अच्छी यार आपन देख पातो जेडएस जो लिखा छडा रजिस्ट्रेशन नंबर ओके जुलू सियारा सियारा अम्ब्रेला सियारा तो ये जो फ्लाइट आपन देखुचंदी एटा मे बी कार गोटे पर्सनल फ्लाइट सीट रखिकी जाइए हैंगर रे तो ये फ्लाइट किणी आपन भी चाहिए फ्लाइट किणी पारे एते किछि एकठी एक्सपेंसिव नो आ पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट ना हला सेस्ना 172 एटा 4 सीटर एटा नॉर्मली ट्रेनिंग फ्लाइट पे यूज करा जाए आपन देख पारथिबे एटा हला पिस्टन इंजन जोटा हम गाड़ी रे जो इंजन होची एटा पिस्टन इंजन एयरक्राफ्ट दिस इज कॉल्ड प्रोपेलर एटा को प्रोपेलर कहंती आ एटा को लैंडिंग गियर एंड एटा आपन देख पारे एटा अछि एटा कहंती पीटर ट्यूब अच्छा ये पीटर ट्यूब रे एटा कोन आपनकर जो एटा बहुत हॉट हे जे एथरे आपनकर एएसआई मतलब एयर स्पीड इंडिकेटर एटा माने आपन एयर केते स्पीड जाउची केते सबसे सेंसर कर परबे ओके आ एटा को कहंती मेन प्लेन माने एटा विंग्स एटा मेन प्लेन कहंती आपन देख परबे एटा को पर्टिकुलर ए जगह कहंती एलिरन एटा तळ ऊपर हबो एटा दे तळु हबो सेटा आरो को अपोजिट डायरेक्शन रे जिवो ओके आ एटा कहंती फ्लैप एटा 60 एटा फ्लैप कहंती एटा टेल प्लेन एटा कहंती एलिवेटर ओके एंड सेटा कहंती राडार सेटा एमती कले टर्न राइट लेफ्ट हबो राडार ओके वर्टिकल फिन भी कहंती ताको ओके आ ई टोटल करको फ्यूजलेज और एटा जोटा ब्लैक ऑरेंज जोटा बहुत क्यूट देखा सेटा पुराना रो फाइटर फ्लाइट माने यूज करथले जोटा एयर फोर्स टाइप रो सी टाइम रे यूज करथले सेटा पुराना फ्लाइट टा ओके बहुत पुराना है तो एयरक्राफ्ट टा और एटा भी गोटे एटा भी बहुत पुराना एयरक्राफ्ट मु जाननी अभी से कहि पर एटा पाइपर टा सॉरी एटा पाइपर एयरक्राफ्ट टा ओके एटा भी सिंगल इंजन ये भी से एटा भी सिंगल इंजन पाइपर ये भी पाइपर टा ओके आउट एडी तयारी चलछि नै एटा एक्सीडेंट हेथबो एटा क्रैश हे कि आछि कि कोन हेतो एटा मे बी यार मेंटेनेंस चलछि सॉरी क्रैश नै तो मेंटेनेंस चलछि और एटा बहुत बड़टा एटा एनएस एनजीबी टा एटा एनजीबी एटा गोटे को मल्टी इंजन एयरक्राफ्ट अरे इंजन बदे अछि एटा हां टर्बो फैन ओके तो एडी का कॉस्ट आर केते पड़े सब यार 700,000 रैंड और 800,000 रैंड और आराम से ओटे सेस्ना फ्लाइट 40 लाख टका हां 40-50 लाख टका 40 लाख टका फ्लाइट मिल जो एडी हां सेकंड हैंड प्री ओन का फ्लाइट मिल जो ओके एट सब जिन से प्री ओन प्राय तो प्री ओन यूज करन देठी तो एडी सब जो रखछन हैंगर सब को माने ए माने की कार पर्सनल फ्लाइट भी रखी जाई छी सर निज पर्सनल फ्लाइट से माने भी आसी जतला इच्छा हो त फ्लाई करबे तमे भी चाहिले फ्लाई किनी की तमे फ्लाइट रखि परिबो हैंगर चार्ज ता दबो जहा ओके रेंट ता ए सब जिंस हो आमे एडी चाहिले फ्लाई कर परियानी हां फ्लाई कर परिबा बट से 4 घंटा कहला 4 घंटा तमने बोर हे जो सेते हमें गलेनी एग्जैक्टली हमें रात्रि आसीबा उथरे नाइट फ्लाई करिया जो बॉक्स सेंटन सब देख परिबा ओके तो जे पायलट जे अछन से हमको कहउतले कहले कि मु गोटे फ्लाई रे जाउची 4 घंटा पई 4 घंटा बहुत हे जो नै बहुत हे जो तो से 4 घंटा आम मना कलु जे 4 घंटा जाई परिबोनी तो ये तो हैंगर रहा जो मैंने प्रैक्टिस कर जो मैंने बोलूँ फ्लाइट सब पूरा प्रस्तुत होगी अच्छी ये देखिए आप सब ये भी आलाउ अच्छे ये रनवे को रनवे नहीं से वैसे ये कौन बेटा कहते बे फ्लाइट जो पार्किंग हो बे कहते बे तो आम तो भी आलाउ नहीं ना ये बहुत सारा थुआ गाड़ी गुड़ा ना फ्लाइट थुआ आउट हैंगर एटा गोटे कंपनी सेटा आउट कंपनी एमान जो बोलुछन एमान विजिटर्स नहीं माने गोटे सेपटा पायलटटा ओके से यूनिफॉर्म रे ट्रेनी पायलट सब एटी सब ट्रेनी पायलट ये डोने रेडी करलन ता गाड़ी चलो बाहरी आइटो न सो मते बहुत बढ़िया लागला तो ये भी पायलट ना जे जाउछंदी हेतिबो मुछन प्रैक्टिस पे जाउथवे और जो फ्लाइट आनिया पे तो एटी फ्लाइट रे बुलिबा बा निजे जाय कि माने बुलिबा 2 घंटा 4 घंटा एटा बहुत इजी
Well, the only problem I've ever had with this plane is I once had a fuel leak. Okay. I once had a fuel leak. I was flying to Potchefstroom, and yeah, the tank on the right tank was. What he is doing exactly? He's towing the aircraft. Aircraft. He's probably going to fly it. Okay. He's towing it. He's going to do his pre-flight inspection, and yeah, he's off to fly. Okay. This is also single. Is it to how many? This Yes, is this is only also- for your training purpose, right? Yes. Okay. This is also Piper. Yeah, this is also a Piper. How long you have flying this aircraft? Well, the Cessna 172, I've been flying since 2019. I came to this school in 2021. Yeah, so it's been run for roughly 4 years. So I'm very familiar with the Cessna 172. Very familiar. And what is your experience? Well, according to aviation law, my experience would be I have just 70 hours now. Okay. I have 70 hours now, so yeah, and I'm doing my test today, so hopefully I'm gonna pass and get my PPL. Okay. Can we go for a ride? Sure. Yeah, let's go. When my test comes, you can come along. Okay, thank you. Yeah. Okay. Stop. Yeah. Stop. Yeah. So can you please help me to go in? सो बहुत ही एक्साइटेड अच्छी कहीं बहुत दिन भावुली कि कॉकपिट रे बसि बोली तो फाइनाली मुझे आज कॉकपिट रे बसी आउ टीवी रे फोटो रे वीडियो रे देखा जिनस अलग पाखे बसिकी एक्सपीरियंस कर मजा किसी अलग यहाँ हूँ 4 सीटर ये 4 जन बस पारे सब बैग फैग थुआई। एपटे आसुचंतु एपटे एटा हला जॉयस्टिक जोटा आपण धरछनी एटा होची जॉयस्टिक हां जे टर्न राइट टर्न लेफ्ट कले एटा तळे अछि राइडर पेडल आ सेटा हला थ्रोटल सेटा जो रेड कलर टा देखछनी सेटा टाणीले ए हां सेटा टाणंतनी और सेटा टाणीले सेटा इंजन टा माने बहुत माने एक्सीलरेटर हम जोटा कहउछे ओके आ सेटा होची एएसआई सेटा एस स्पीड न ता साइड टा सेटा भी होची आर्टिफिशियल हॉरिजॉन्टल सेटा फ्लाइट बैलेंसिंग करबो। सो बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस रहा ये या भितर आउ आशा करुच्ची आपन के वीडियोटा भी बहुत भल लगे कहीं मोर बहुत इच्छा था भाई केबे ना केबे गोटे बसापी कॉकपिट रे आउ सेटा पॉसिबल है सब क्रेडिट हो संजीत भाई जोग ही मुझे बस पारि। सो लव यू संजीत भाई। लव यू टू। तो आम कौन कर इवनिंग आसिया देखिए हम ट्राए करिया आज इवनिंग रे नहीं आज इवनिंग से आसमे काली देखिया प्लान करिया। हाँ कना से सांगटा से जाउची फ्लाइट आनिया पे आ गोटे जगार से फ्लाइट नै कि एठी आसी रखिबो। ओके तो एमान को एक्सपीरियंस केन रहले पचरिया केन लेला भलो बट चले थिला ओटे भलो हमें भी वेट करछु केतरा हमको चांस मिलिबो टिके उड़ीबा पाई सांको सहित बट ई हैंगर एक्सपीरियंस भी बहुत भलो रहिला एते सारा फ्लाइट्स तो हेची वेरी नाइस बट से तो कहतले जे तो मना कले 4 घंटा भाई 4 घंटा जाई हबो 4 घंटा 1 आवर पे हेले ठीक हो 1 आवर भी दरकार नहीं 15-20 मिनट्स खाली एक्सपीरियंस पे ओके तो हमें वेट कर गरम हुए हां ऊपर हाँ एक्जाक्टली तो भीतर बहुत गरम हुए से कहतले तो देखिए वेट करिया जदि हमको कम टाइम राइड मिलला तो आम निश्चित भाव राइड करिया ना कौन। ओके तो पुणी देखा गोटे नेक्स्ट ब्लॉग रे से बंद वेट करूँ
आ गोटे नुआ ब्लॉग सहित नुआ जगह देखा I thought you went. नमस्कार जय जगन्नाथ No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and